जय हिंद क्लास सिक्स फ्रेंड्स, हाउ आर यू? आई थिंक यू आर आ फाइन. क्लास सिक्स फ्रेंड्स, लिसन केयरफुली. टुडे आई एम स्टैंडिंग हियर टू टीच यू द रिवीजन ऑफ चैप्टर सेकंड, द मेन मन. स्टूडेंट, इन दिस कंप्यूटर सब्जेक्ट टुडे आई रिवाइज यू चैप्टर सेकंड, द मेन मन. So revision chapter second. Students, you know this thing. So, in the previous class, it will be class 5th. You remember? I think that chapter 4. In the chapter 4, I taught you this topic, male merge. On there, what happened, students? In the class 5th, chapter 4, we have seen. We have made a document of scholar letter. हमने letter बनाया था scholar के, ठीक है? और यहाँ उसमें address भरने थे, ठीक है? बच्चों के address भरने थे. और ये जो letter हमारा था, ठीक है? ये जो letter हमारा था, इसी letter को उन बच्चों पर भेजा जाना था, ठीक है? So students, you remember the past thing? That one again in your new class 6 chapters also include. Students, male merge. The topic is first in this male merge. Students, male merge is an important and useful features. Male merge is an important and useful features of MS Word. It is a process to create personalized letters and pre-addressed envelopes or mailing form a form letters. Students, ये जो है mail merge, ठीक है? Mail merge क्या करता है? मैंने अभी एक बात बताई आपको कि आप एक letter बना लीजिए, ठीक है? इस letter को आपको जितने भी address पर भेजना है, ठीक है? उन addressों पर भेजने का कार्यक्रम बाद का है. पहले आप अपना एक letter बना लीजिए. उसके बाद से हम बताते हैं कि कैसे वो एड्रेस जोड़कर आप उस पर भेज सकते हैं, ठीक है? सो बाय द मेन वर्क फीचर्स स्टूडेंट्स, वी हैव टू डू फॉर व्हिच टाइप ऑफ वर्क, वी हैव टू क्रिएट द लेटर बाय मेन वर्क फीचर्स, वी हैव टू क्रिएट एनवेलप, एनवेलप, वी हैव टू क्रिएट लेटर्स एनवेलप, लेबल. These are things we have to create by main merge. Okay, students, second topic is creating the main document. Creating the main document. Students, in the creating the main document, you know what happened? In the creating the main document, firstly you have to decide what you want to create. Letter, envelope, label, email, which type of documents you want to create. Suppose that you want to create a letter, then you just choose the letter. If you want to create an envelope, then you choose the envelope. And if you want to create the label, then you just choose the label. It's depend to you what you want to create. Okay? So, students, you remember, first this thing, mail merge feature is very important to creating letter, envelope and labels or email. Creating the main document, it means you have to decide which one you want to create. Okay. अब next जो है वो है creating a data source. और यही important है. यही क्या है? Important है. It is important. Creating data source. After the selecting the type of the main document, it is required to create a list of recipients. It is required to create a list of recipients. You can either create this list in the Word itself, of your you can choose an external source link in MS Excel or MSSS database. Okay, you have to on settled mind you want to this type of creation. अगर चाहते हो तो अपनी एक लिस्ट क्रिएट कर लो, नहीं चाहते हो तो आप एक्सेल में जाकर और कोई भी फाइल को
सेलेक्ट करके उसे ले आ सकते हो। ठीक है, क्या करना है देखो मैं बताता हूं। एवरीवन लुक्स हियर, सी सपोज दैट यू आर क्रिएटिंग अ डाटा सोर्स। क्रिएटिंग अ डाटा सोर्स इट मींस यू डिसाइड विच पर्सन गेट दैट डेटा। सपोज दैट क्रिएटिंग अ डाटा सोर्स इन दिस टाइप्स ऑफ लिस्ट, सीरियल नंबर, नेम, एड्रेस और मोबाइल नंबर। यू फील द रिकॉर्ड एंड आफ्टर द फीडिंग यू जस्ट सेव दिस लिस्ट। When you save this list, then it will be useful for future use. So creating a data source, it is a medium by which we have to create the these types of recipients. However, you just got these options, कहाँ मिलेगा तुम्हें? तो ये तुम्हें मिलेगा बेटा, देखो मेलिंग टैब में, वर्ड में जब मेलिंग टैब में जाओगे तो मेलिंग टैब में तुम्हारा एक ऑप्शन होगा जिसमें लिखा होगा सेलेक्ट रेसिपिएंट्स। ठीक है, मेलिंग टैब में एक सेलेक्ट रेसिपिएंट्स ऑप्शन लिखा होगा, इसी रेसिपिएंट्स में तुम्हें जो है एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है टाइप न्यू लिस्ट। टाइप न्यू लिस्ट, यहां जैसे क्रिएट क्लिक करोगे ये ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो हमें मेलिंग टैब में जाना है, सेलेक्ट रेसिपिएंट्स में जाना है, टाइप न्यू लिस्ट में जाना है और अपनी लिस्ट को टाइप कर लेना है, मॉडिफाई कर लेना है। देखो स्टूडेंट्स, ये जो सीरियल नंबर है, नेम है, एड्रेस है, मोबाइल नंबर है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे मॉडिफाई करते हैं। जैसे उसमें तो कुछ और फील्ड दिया होगा, उसमें देखो दिया होगा ऐसे, क्या नाम है उसमें, सबसे पहला दिया होता है टाइटल, फिर दिया होता है फर्स्ट नेम, फिर दिया होता है सेकंड। ठीक है, ऐसे करके दिया होता है। हमें क्या करना है, इन सब से हमें मतलब नहीं, हमें एक ऑप्शन ढूंढना है जिसमें लिखा होता है एडिट, एडिट फील्ड। ठीक है, फील्ड, और इन फील्ड में जाकर इन टाइटल को डिलीट कर दो, और जैसे ही टाइटल को डिलीट करोगे तो तुम एक नया ऐड कर सकते हो, एंट्री नया एंट्री ऐड कर दोगे, तुम्हारा ये सीरियल नंबर मिल जाएगा, नेम मिल जाएगा, एड्रेस मिल जाएगा, मोबाइल नंबर मिल जाएगा, फिर तुम आसानी से डाटा फीड कर सकते हो। तो स्टूडेंट्स, अभी तक मैंने बताया क्रिएटिंग है डाटा सोर्स, अब जो है इंसर्टिंग वन फील्ड लास्ट टॉपिक है आज का रिवीजन का। इंसर्टिंग मर्ज फील्ड, कैसे आप किसी भी मर्ज फील्ड को इंसर्ट कराते हैं। देखो, जब आप अपना डाटा बना लोगे, ठीक है, व्हेन यू हैव टू क्रिएट योर डाटा, स्टूडेंट्स रिमेंबर दिस थिंग्स, अगर आपके पास आपकी लिस्ट हो गई, ठीक है, और आपने अपना पेज भी तैयार कर लिया है, लेटर भी बना दिया है, बस यहाँ अब एड्रेस जोड़ने हैं, ठीक है, तो ये जो फाइनल टच दिया जाता है, जो फाइनल टच दिया जाता है वो होता है इंसर्टिंग मर्ज फील्ड से दिया जाता है फाइनल टच। ठीक है, इंसर्टिंग मर्ज फील्ड भी एक ऐसा ऑप्शन है जिसके द्वारा आप फाइनल टच दे सकते हैं, इंसर्टिंग मर्ज फील्ड। स्टूडेंट्स, यू रिमेम्बर इंसर्टिंग मर्ज फील्ड, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, क्योंकि ये जो सारे के सारे आजकल आपके मेलिंग टैब पे हैं, ठीक है, ये जितना भी मैं बता रहा हूँ ये सब मेलिंग टैब में आपको मिलेगा। ठीक है, आपको केवल क्या करना है, आप अपने वर्ड में चले जाइए, ठीक है, वर्ड में यहाँ मेलिंग टैब होता है, मेलिंग टैब पे क्लिक कर दीजिएगा, ये आपका डॉक्यूमेंट होगा, इसी में एक खुल के ऑप्शन चला आएगा इंसर्ट, इंसर्ट मेलिंग टैब में इंसर्ट ऑप्शन क्लिक करेगा, कौन सा ऑप्शन आएगा, इंसर्ट मर्ज फील्ड। ठीक है,
इंसर्ट मर्ज फील्ड ऑप्शन एक आया है। अब उसी मर्ज फील्ड में से जो आपका हेडिंग होता है, जो हेडिंग्स आपने बना रखे हैं, जैसे आपने क्या बनाया था, सीरियल नंबर बनाया था, नेम बनाया था, फादर नेम बनाया था, ठीक है, एड्रेस मोबाइल नंबर बनाया था, तो जो जो मर्ज फील्ड आपको जरूरत है आप वहां से ऐड कराएंगे। जितना ऐड करा देंगे उसके बाद से आप लास्ट में फिनिश ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे फिनिश ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये था मर्ज फील्ड, ठीक है, मेल मर्ज ऑप्शन के द्वारा, ठीक है।